ये सच है कि मुझे जीवन में आसान शुरुआत मिली, लेकिन पिता के जाने के बाद मुझे जो दिन देखना पड़ा उनके बारे में मैंने कभी भी कल्पना नहीं की थी। अब यह आपके ऊपर होता है कि बुरे दिन आने पर आप खुद की काबिलियत साबित करते हैं या फिर किस्मत का रोना लेकर बैठे रहते हैं। मैं खुद को सौभाग्यशाली मानता हूं कि किस्मत ने मुझे बहुत बुरे दिन दिखाए और मुझे खुद को साबित करने का मौका मिला। लोजपा रामविलास के नेता चिराग पासवान ने मध्य प्रदेश दौरे के दौरान पत्रकारों के बीच ये बातें कही। दरअसल चिराग पासवान मध्य प्रदेश दौरे पर थे। वो इंदौर पहुंचे, जहां कार्यकर्ताओं ने गर्मजोशी से उनका स्वागत किया। इसके बाद चिराग महाकाल के दरबार में पहुंचे, वहां पूजा अर्चना की, देश दुनिया के लिए बाबा से दुआ मांगी। इसके बाद चिराग ने पत्रकारों से कहा कि उनकी पार्टी मध्य प्रदेश में पूरी ताकत के साथ चुनाव लड़ेगी। बिहार की तरह मध्य प्रदेश भी पार्टी के फोकस एरिया होगी। उन्होंने कहा कि इंदौर पसंदीदा शहर है, यहाँ आता हूँ तो महाकाल से मिलने का सौभाग्य मिल जाता है। स्वच्छता, खान पान के लिए तो हर इंसान इंदौर आना चाहता है। चिराग ने कहा कि पिता रामविलास पासवान के जाने के बाद परिवार और पार्टी में टूट हुई। मुझे नई पार्टी बनाना पड़ा। मैंने फिर से शुरुआत की और एक इंसान को जोड़ा। ये एक जिद थी। मुझे तोड़ने के लिए कई लोग एक साथ आ गए। मैंने पिता के जीवन के संघर्ष को देखा था, जिससे मैंने बहुत कुछ सीखा। मुझे मौका मिला कि मैं खुद को साबित करूं। आप या तो नसीब को कोसो या खुद को साबित करो। मेरे पास यही विकल्प था। मैंने संघर्ष किया और मेरे संघर्ष को पूरी दुनिया में पहचान मिली। उन्होंने कहा कि पीएम मोदी में मेरा अटूट विश्वास है। जिन विषयों पर दशकों से राजनीति चल रही थी, उन्हें पीएम मोदी ने सुलझा दिया। राम मंदिर, महिला बिल, धारा 370 पर उन्होंने गजब का काम किया है। इन मुद्दों को हल करके पीएम मोदी ने अपनी काबिलियत साबित की है। चिराग ने कहा कि जब मेरे पिता रामविलास पासवान अस्पताल में भर्ती थे, तब पीएम मोदी दिन में 2 बार फोन पर हालचाल लेते थे। 2020 के चुनाव के दौरान मेरे पिता का निधन हुआ। उसके बाद भी वे हमेशा हमारे परिवार के संपर्क में रहे। मेरे परिवार के लिए जितना पीएम मोदी ने किया है, उसे मैं जीवन भर नहीं भुला सकता। इसलिए वो मेरे राम है और मैं उनका हनुमान हूँ। ये कहना गलत नहीं होगा। चिराग ने कहा कि अयोध्या में राम मंदिर के दर्शन के बाद सभी भक्तों को बिहार के सीतामढ़ी जाना चाहिए। सीतामढ़ी में माता सीता धरती में समा गई थी। जितना अयोध्या का महत्व है, उतना ही सीतामढ़ी का महत्व है। अयोध्या में राम मंदिर बन रहा है, तो बिहार के सीतामढ़ी में भी सीता मंदिर बनना चाहिए। अयोध्या से सीतामढ़ी तक एक कॉरिडोर बनाया जाना चाहिए, जिससे अयोध्या में दर्शन के लिए जाने वाले भक्त बिहार के सीतामढ़ी जरूर जाए। इससे धार्मिक पर्यटन बढ़ेगा और बिहार के विकास में बहुत मदद मिलेगी। चिराग ने इंदौर में पत्रकारों के साथ बेबाकी से हर मुद्दे पर बात की। उनकी और बातों से फिर कभी आपको रूबरू कराएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। गांव तक बिहार की रिपोर्ट। हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, साथ ही वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। धन्यवाद।